मंडली यहीं आके पसरल है ना। कल रात को हम सुन लिए थे तुम लोग जो मेरे लिए चुगली मिलन आयोजित किया था ना कि खाली दिन भर लेटल रहती। हाँ, तो लेटने से ही मेरे शरीर में ऊर्जा प्राप्त होता है। हट जाओ तुम लोग, हम लेट के दिखाते हैं। लेटे लेटे ही हमको अपने दम पे कुछ करना है तो स्टीफन हॉकिंग बैठल बैठल उतना कुछ कर लिए, हम लेटल लेटल नहीं कर पाएंगे। सब काम यहाँ से होता है, यहाँ से नहीं। तुम लोग से मेरा अपना कौन का रिश्ता है ना जी, पर तुम लोग आज तक ये नहीं पता कर पाया कि मेरा जन्म कोई बड़ा मकसद के लिए हुआ है ना। नहीं पता है तो हमेशा यही कहा है कि पानी भर गया है, मोटर बंद करो, इन्वर्टर चूचू कर रहा है, बंद करो, यही मेरा काम है। और भी कार्य है मेरा जीवन में जो हम सफलतापूर्वक करना चाहता है, पर तुम लोग बीच में इतना टांग अड़ाता है, फिर बाद में हम ही को गरियाता है कि तुम कुछ नहीं कर पाता है, तुम कुछ नहीं कर पाता है। वाह, खड़े खड़े शायरी बन गया। अगर हम खड़े खड़े शायरी बना सकते हैं तो तुम लोगों को पता लग जाना चाहिए कि मेरा पहुंच कहाँ तक है। अपने भिखारी सबको दो काम करना नहीं आया बड़ा हमको बताना कि क्या करना चाहिए। मेरा तो देखो शक्लें देख के पता चलता है कि हम इस घर का श्रवण कुमार है। तुम लोग का मुंह देख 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 उसको देखे के पता चल रहा है कि शकुनी मामा का फर्स्ट कॉपी यहाँ के बैठ गया है। तुम नल्ला सबसे उम्मीद करते हैं पापा की घर के लिए कमा के लाएगा। ये घर का असली चिराग हम ही है। हम रहते हैं ना तो ये घर में रोशनी रहता है, जगमग रहता है। और जैसे तुम लोग आता है, जैसे इंटर करता है, पता नहीं घर का बत्ती गुल हो जाता है। देखो फिर से वही हो गया, वही। अब फिर से तेल लगाओ, जनरेटर चलाओ। पापा इसीलिए तो कमाए। ये मनु सबको पहले घर से निकालो।